देख रहे हो एक कप जैसा लगा है। इसको वाटर ट्रैप बोला जाता है। वाटर ट्रैप, इसमें एक्स्ट्रा पानी कलेक्ट होता है जो सर्किट में कंडेंसेशन से बनते हैं। और ये वाटर ट्रैप आप ऑक्सीजन पाइप में भी देख सकते हो। किसी किसी वेंटिलेटर में दोनों ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड दोनों पाइप में मिलता है और ये खोल के क्लीन करना पड़ता है। नेक्स्ट, वाई कनेक्टर। ये इंस्पिरेटरी और एक्सपिरेटरी पाइप को पेशेंट के ईटी ट्यूब हो या ट्रैकेस्टोमी ट्यूब हो या मास्क हो, इससे कनेक्ट करता है। क्योंकि हम लोग तो दोनों पाइप पेशेंट के मुंह में नहीं घुसा सकते, इंजरी हो जाएगा। वाई कनेक्टर क्या करता है, दोनों पाइप को एक साथ जुड़ जाता है, एक पाइप कर देता है, वो आसानी होता है। देन नेक्स्ट हो गया सपोर्टिव पार्ट एंड देन हो गया व्हील्स। और लास्ट में एक अलार्म रहता है। अलार्म ये आपको ह्यूमिडिफायर के नीचे भी मिल सकता है, कंट्रोल बटन वहाँ पे भी मिल सकता है और आपको डिस्प्ले में पे तो दिखाई देगा ही।